अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रिजवान ट्रैक्टर्स। तो आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ वो एक दुकान का रिव्यू है। सरगोदा की मार्केट में एक दुकान है, उस पर जो है आपको मुकम्मल बिलारस 510 का बिलारस के बल्कि जितने भी आल मॉडल्स हैं उसका मुकम्मल स्पेयर पार्ट मिल सकता है। ये आप देख सकते हैं, मुकम्मल उसके जो है आइटम बिल्कुल ही बंद मिल सकते हैं। क्रैंक वगैरह, ये सामने आपको क्रैंक नज़र आ रही है, ये आप देख सकते हैं। इसकी ट्यूबें हैं, ट्यूबें उसका छोटे से आइटम लेकर बड़े से बड़े आइटम तक मुकम्मल आपको जो है स्पेयर पार्ट मिल सकता है। और वो भी बारियात बाज़ार से रियायत रेट पर, मुनासिब रेट पर मिल सकता है। अगर आपने एक गरारी ख़रीदनी है वो वहाँ से ख़रीद सकते हैं। और बिल्कुल ही ओरिजिनल बिलारस की ऊपर आप जिस मॉडल की ख़रीदना चाहते हैं वही मॉडल लिखा हुआ बिल्कुल ही ओरिजिनल रूस की जो है वो आपको गरारी मिलेगी। आप जो भी स्पेयर पार्ट लेना चाहेंगे, कोई भी आइटम हो, गरारी वगैरह हो, कोई अगर आपने पिन वगैरह लेना है, गरार लेना है, हांडा ट्यूबें या कोई भी चीज़ लेनी है, वहाँ से आपको मुकम्मल बंद गियर भी मिल सकता है। जिस मॉडल का आप लेना चाहते हो तो वो भी आपको बाज़ार से बारियात मिल सकता है। इनके जो है नंबर भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और आपको स्क्रीन पर भी शो हो रहा होगा इस दुकान के जो ओनर है उसका नंबर। तो ये आप मुकम्मल इसका जो है देख सकते हैं कबाड़ खाना, और बाकी आप देख सकते हैं इस दुकान का मुकम्मल व्यू। या आप फ्रंट वाली गाड़ियाँ वगैरह भी देख सकते हैं, ट्यूबें, हांडा ट्यूबें, मुकम्मल इस दुकान से जो भी आप स्पेयर पार्ट ख़रीदना चाहते हो तो वो आप मुकम्मल यहाँ से ख़रीद सकते हैं। और इनके पास जो है शो वगैरह भी होते हैं, सेकंड हैंड शो होते हैं, न्यू शो होते हैं, टायर मिल सकते हैं और बिलारस के जो रिम वगैरह होते हैं वो मिल सकते हैं। अगर हम जो है छोटे बाज़ारों से लें तो वो हमें काफ़ी महंगे पड़ते हैं, लेकिन यहाँ से हमने रेट चेक किया है, काफ़ी मुनासिब रेट पर मिलते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।